नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं आपका इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज मैं आपको लहसुन की जानकारी दूंगा कि लहसुन बच्चों के गले में क्यों बांधते हैं और उससे क्या फ़ायदे होते हैं। परसों इसकी बच्चे की ना उम्र 3 महीने है, तो परसों इसे खांसी हो गई थी। तो पिताजी बोले थे खांसी नुकसान करेगी, इसलिए आयुर्वेद की दवाई लाने के लिए मुझे भेज रहे थे। तभी दादी ने बोला कि इसको आप 8-10 लहसुन की कली बांध दीजिए गले में किसी धागे से, ताकि उसकी खुशबू पहुंचती रहे। तो साथियों, आप जब से इसको लहसुन की कली बांधी है तब से इसको एक बार भी खांसी नहीं उठी है और तब से ये बिल्कुल ठीक है। इसलिए आज फिर हमने ये खोल भी दी थी अभी। लेकिन हमसे गलती ये हुई है कि हमने ये बहुत पतले धागे में बांधी है। आप अगर किसी को बताओ तो वो धागा थोड़ा मोटा ले ले, क्योंकि कई बार अगर ये गलती से चुभ भी सकता है। और फिर मेरे मन में यही आया था कि इस वीडियो को एक बार बना के सभी को जानकारी दे दें, ताकि ये सभी तक पहुंच जाए। और साथियों, मैं तो यही कहना चाहूँगा कि अगर आपके आसपास या कोई जानकारी में हो कोई, तो आप ये जानकारी शेयर कर दें ताकि वो दवाई लेने से बचें और बच्चे को दवाई ना देनी पड़े, क्योंकि जितना छोटे बच्चों को दवाई देना एक हानिकारक भी है, और उनको ना जितना दवाइयों से बचा जाए उतना अच्छा है। तो साथियों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, उत्तिष्ठ भारत।